भजन संहिता 79 सैम्स 79। हे परमेश्वर, अन्य जातियाँ तेरे निज भाग में घुस आईं। उन्होंने तेरे पवित्र मंदिर को अशुद्ध किया और यरूशलेम को खंडहर कर दिया है। ए शाम फॉर असाफ ओ गॉड, द heathens are come into thy inheritance. They have defiled thy holy temple. They have made Jerusalem as a place to keep fruit. उन्होंने तेरे दासों की लोथों को आकाश के पक्षियों का आहार कर दिया और तेरे भक्तों का मांस वन पशुओं को खिला दिया है। They have given the dead bodies of thy servant to be meat for the fowls of the air, the flesh of thy saint for the beast of the earth. उन्होंने उनका लोहू यरूशलेम के चारों ओर जल की नाई बहाया और उनको मिट्टी देने वाला कोई न था। They have poured out their blood as water round about Jerusalem and there was none to bury them. पड़ोसियों के बीच हमारी नाम धराई हुई, चारों ओर के रहने वाले हम पर हंसते और ठट्ठा करते हैं। We are become a reproach to our neighbors, a scorn and derision to them that are round about us. हे यहोवा, तू कब तक लगातार क्रोध करता रहेगा? तुझ में आग की सी जलन कब तक भड़कती रहेगी? हाउ लॉन्ग ओ लॉर्ड विल्ट दाउ बी एंग्री फॉर एवर? शैल थाई जील बी किंडल्ड लाइक अ फायर? जो जातियाँ तुझको नहीं जानती और जिन राज्यों के लोग तुझसे प्रार्थना नहीं करते, उन्हीं पर अपनी सब जलजलाहट भड़का। Pour out thy wrath upon the nations that have not known thee, and upon the kingdoms that have not called upon thy name. क्योंकि उन्होंने याकूब को निगल लिया और उसके वास स्थान को उजाड़ दिया है। Because they have devoured Jacob and have laid waste his place. हमारी हानि के लिए हमारे पुरखाओं के अधर्म के कामों को स्मरण न कर। तेरी दया हम पर शीघ्र हो, क्योंकि हम बड़ी दुर्दशा में पड़े हैं। Remember not our former iniquities, let the mercy speedily prevent us, for we are become exceeding poor. हे हमारे उद्धारकर्ता परमेश्वर, अपने नाम की महिमा के निमित्त हमारी सहायता कर और अपने नाम के निमित्त हमको छुड़ाकर हमारे पापों को ढांप दे। Help us, O God, our Savior, and for the glory of thy name, O Lord, deliver us and forgive us our sins for thy name's sake. अन्य जातियाँ क्यों कहने पाए कि उनका परमेश्वर कहाँ रहा? अन्य जातियों के बीच तेरे दासों के खून का पलटा लेना हमारे देखते देखते उन्हें मालूम हो जाए। Lest they should say among the Gentiles, where is their God? And let him be made known among the nations before eyes. By the revenging the blood of thy servants which hath been shed. बंधुओं का कराहना तेरे कान तक पहुँचे, घात होने वालों को अपने भुजबल के द्वारा बचा। Let the sighing of the prisoners come in before thee according to the generations. Thy greatness of thy arm, take possession of the children of them that have been put to death. और हे प्रभु, हमारे पड़ोसियों ने जो तेरी निंदा की है, उसका 7 गुना बदला उनको दे। And render to our neighbors sevenfold in their bosom the reproach wherewith they have reproached thee, O Lord. तब हम जो तेरी प्रजा की तेरी चराई की भेड़ें हैं, तेरा धन्यवाद सदा करते रहेंगे और पीढ़ी से पीढ़ी तक तेरा गुणानुवाद करते रहेंगे। बट वी थाई पीपुल एंड द शीप ऑफ थाई पास्टर विल गिव थैंक्स टू थी फॉर एवर। वी विल शिव फॉर थाई प्रेज ऑन टू जनरेशन एंड जनरेशन। भजन संहिता 80 शाम्स 80। हे इस्राएल के चरवाहे, तू जो यूसुफ की अगुवाई भेड़ों की सी करता है, कान लगा। तू जो करूबों पर विराजमान है, अपना तेज दिखा। Unto the end for them that shall he change a testimony for Asaph, a sham give ear. O thou that rulest Israel, thou that leadest Joseph like a sheep,
Thou that sittest upon the cherubims shine forth. एप्रैम, बिन्यामीन और मनश्शे के सामने अपना पराक्रम दिखा, हमारा उद्धार करने को आ। बिफोर एप्रैम, बेंजामिन एंड मनस्से स्टीर अप द माइट एंड कम टू सेव अस। हे परमेश्वर, हमको ज्यों का त्यों कर दे और अपने मुख का प्रकाश चमका, तब हमारा उद्धार हो जाएगा। कन्वर्ट अस ओ गॉड एंड शिव अस थाई फेस एंड वी शैल बी सेव्ड। हे सेनाओं के परमेश्वर यहोवा, तो कब तक अपनी प्रजा की प्रार्थना पर क्रोधित रहेगा? ओ लॉर्ड गॉड ऑफ होस्ट, हाउ लॉन्ग विल दाउ बी एंग्री अगेंस्ट द प्रेयर ऑफ थाई सर्वेंट। तूने आंसुओं को उनका आहार कर दिया और मटके भर भर के उन्हें आंसू पिलाए हैं। हाउ लॉन्ग विल्ट दाउ फीड अस विद द ब्रेड ऑफ टीयर्स एंड गिव अस फॉर आवर ड्रिंक टीयर्स इन मेजर। तू हमारे पड़ोसियों के झगड़ने का कारण कर देता है और हमारे शत्रु मनमाने ठट्ठा करते हैं। दाउ हैस्ट मेड अस टू बी अ कंट्राडिक्शन टू आवर नेबर्स एंड आवर एनिमीज हैव स्कॉफ्ड एट अस। हे सेनाओं के परमेश्वर, हमको ज्यों का त्यों कर दे और अपने मुख का प्रकाश हम पर चमका, तब हमारा उद्धार हो जाएगा। ओ गॉड ऑफ होस्ट, कन्वर्ट अस एंड शिव थाई फेस एंड वी शैल बी सेव्ड। तू मिस्र से एक दाखलता ले आया और अन्य जातियों को निकाल कर उसे लगा दिया। दाउ हैस्ट ब्रॉट अ विनयार्ड आउट ऑफ इजिप्ट, दाउ हैस्ट कास्ट कट द जेंटाइल्स एंड प्लांटेड इट। तूने उसके लिए स्थान तैयार किया है और उसने जड़ पकड़ी और फैल कर देश को भर दिया। दाउ वेस्ट द गाइड ऑफ इट्स जर्नी इन इट्स साइट, दाउ प्लांटेड द रूट्स देयर ऑफ एंड इट फिल्ड द लैंड। उसकी छाया पहाड़ों पर फैल गई और उसकी डालियाँ ईश्वर के देवदारों के समान हुई। द शैडो ऑफ इट कवर्ड द हिल्स एंड द ब्रांचेज देयर ऑफ द सेडार्स ऑफ गॉड। उसकी शाखाएँ समुद्र तक बढ़ गईं और उसके अंकुर महाना तक फैल गए। इट स्टेज फॉर्थ इट्स ब्रांचेज ऑन टू द सी एंड इट्स बॉ इन टू द रिवर। फिर तूने उसके बाड़ों को गिरा दिया कि सब बटोही उसके फलों को तोड़ते हैं। वाई हैस्ट दाउ ब्रोकन डाउन द हेज देयर ऑफ सो दैट ऑल दे हु पास बाय द वे डू प्लक इट। जंगली सुअर उसको नाश किए डालता है और मैदान के सब पशु उसे चढ़ जाते हैं। द बोर आउट ऑफ द वुड हाल्ट लेड इट वेस्ट एंड अ सिंगुलर विल्ड बिस्ट हैथ डिवोर्ड इट। हे सेनाओं के परमेश्वर, फिर आ, स्वर्ग से ध्यान देकर देख और इस दाखलता की सुधि ले। टर्न अगेन ओ गॉड ऑफ होस्ट, लुक डाउन फ्रॉम हेवन एंड सी एंड विजिट दिस विनयार्ड। हे यहोवा, ये पौधा तूने अपने दाहिने हाथ से लगाया और जो लता की शाखा तूने अपने लिए दृढ़ की है। एंड परफेक्ट द सेम विच थाई राइट हैंड हैथ प्लांटेड एंड अपॉन द सन ऑफ मैन होम दाउ हैस्ट कन्फर्म्ड फॉर थाई सेल्फ। वह जल गई, वह कट गई है, तेरी घुड़की से वे नाश हुए हैं। थिंग्स सेट ऑन फायर एंड डग डाउन शैल पेरिश एट द रिब्यूक ऑफ थाई काउंटेनेंस। तेरे दाहिने हाथ के संभाले हुए पुरुष पर तेरा हाथ रखा रहे, उस आदमी पर जिसे तूने अपने लिए दृढ़ किया है। लेट थाई हैंड बी अपॉन द मैन ऑफ थाई राइट हैंड एंड अपॉन द सन ऑफ मैन होम दाउ हैस्ट कन्फर्म्ड फॉर थाई सेल्फ। तब हम लोग तुझसे न मुड़ेंगे, तू हमको जिला और हम तुझसे प्रार्थना कर सकेंगे। एंड वी डिपार्ट नॉट फ्रॉम थी, दाउ शैल्ट क्विकन अस एंड वी विल कॉल अपॉन थाई नेम। हे सेनाओं के परमेश्वर यहोवा, हमको ज्यों का त्यों कर दे और अपने मुख का प्रकाश हम पर चमका, तब हमारा उद्धार हो जाएगा। ओ लॉर्ड गॉड ऑफ होस्ट, कन्वर्ट अस एंड शिव थाई फेस एंड वी शैल बी सेव्ड। भजन संहिता 81, शाम्स 81। परमेश्वर जो हमारा बल है, उसका गीत आनंद से गाओ। याकूब के परमेश्वर का जय जयकार करो। Unto the end for the wine presses,
a psalm for Asaph himself. Rejoice to God our helper, sing aloud to the God of Jacob. भजन उठाओ, डफ और मधुर बजने वाली वीणा और सारंगी को ले आओ. Take a psalm and bring hither the timbrel, the pleasant psaltery with the harp. नए चांद के दिन और पूर्णमासी को हमारे पर्व के दिन नरसिंगा फूंको. Blow up the trumpet on the new moon, on the noted day of your solemnity, क्योंकि यह इसराइल के लिए विधि और याकूब के परमेश्वर का ठहराया हुआ नियम है. For it is a commandment in Israel and a judgment to the God of Jacob. इसको उसने यूसुफ में चितौनी की रीति पर उस समय चलाया जब वह मिस्र देश के विरुद्ध चला. वहाँ मैंने एक अनजानी भाषा सुनी. He ordained it for testimony in Joseph when he came out of the land of Egypt. He heard a tongue which he knew not. मैंने उनके कंधों पर से बोझ को उतार दिया, उनका टोकरी ढोना छूट गया. He removed his back from the burdens, his hands had served in baskets. तूने संकट में पड़कर पुकारा, तब मैंने तुझे छुड़ाया. बादल गरजने के गुप्त स्थान से मैंने तेरी सुनी और मरीबा नाम सोते के पास तेरी परीक्षा की. Thou callest upon me in affliction, and I delivered thee. I heard thee in the secret place of tempest. I poured thee at the waters of contradiction. हे मेरी प्रजा सुन, मैं तुझे चिता देता हूँ. हे इस्राएल भला हो कि तू मेरी सुने. Hear, O my people, and I will testify to thee, O Israel, if thou wilt hearken to me. तेरे बीच में पराय ईश्वर न हो और न तो किसी पराय देवता को दंडवत करना. There shall be no new God in thee, neither shalt thou adore a strange God. तेरा परमेश्वर यहोवा मैं हूँ जो तुझे मिस्र देश से निकाल लाया है. तू अपना मुँह पसार, मैं उसे भर दूँगा. For I am the Lord of thy God, who brought thee out of the land of Egypt. Open thy mouth wide, and I will fill it. परंतु मेरी प्रजा ने मेरी न सुनी, इसराइल ने मुझको न चाहा. But my people heard not my voice, and Israel hearkened not to me. इसलिए मैंने उसको उसके मन के हठ पर छोड़ दिया कि वह अपनी ही युक्तियों के अनुसार चले. So I let them go according to the desires of their heart. They shall walk in their own inventions. यदि मेरी प्रजा मेरी सुने, यदि इसराइल मेरे मार्गों पर चले. If my people had heard me, if Israel had walked in my ways, तो क्षण भर में उनके शत्रुओं को दबाऊं और अपना हाथ उनके द्रोहियों के विरुद्ध चलाऊं. I should soon have humbled their enemies and laid my hand on them that troubled them. यहोवा के बैरी तो उसके वश में हो जाते और उनका अंत सदा काल तक बना रहता है. The enemies of the Lord have led to him, and their time shall be forever. और उनको उत्तम से उत्तम गेहूँ खिलाता और मैं चट्टान में के मधु से उनको तृप्त करता. And he fed them with the fat wheat and filled them with honey out of the rock.